तो दोस्तों नमस्कार। आज की एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, कई बार क्या होता है, आपके बच्चे को सर्दी खांसी जकड़न हो जाता है, बच्चा को सांस लेने में तकलीफ़ होती है, जुकाम हो जाता है। आप कई जगह से दवा करवा लेते हैं, कई जगह दिखाते हैं, कई जगह से दवा लेते हैं और कई डॉक्टर को दिखाते हैं। उसके बाद भी खांसी जुकाम सर्दी बच्चे का ठीक नहीं होता। लगातार खांसी आई जा रही है, जुकाम बढ़ता जा रहा है। तो आपको क्या करना चाहिए? आपको पहली चीज़ तो जो दवा आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आपको पेटेंट दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। आज आपको इस वीडियो के अंदर में आज हम आपको एक ऐसी दवा बताने जा रहे हैं जिसको आप अपने बच्चे को पिलाते हैं तो वह जल्दी ही ठीक हो जाता है, उसकी खांसी ठीक हो जाती है। और ऐसी ही तमाम प्रकार की बीमारियों के लिए ऐसी ही एक जेनरिक दवा है। इस दवा का नाम हम आपको बताते हैं। दोस्तों, तो आप यदि हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो को लाइक करने का आपको कोई पैसा नहीं लगता। दोस्तों, तो चलिए हम आपको दवा दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, यह रही दवा जिसकी हम चर्चा करने वाले हैं। तो इस दवा का नाम आप हमारे हाथ में देख रहे हैं, चुप। इस चुप सिरप का आपको सेवन कैसे करना है, बच्चे को कैसे देना है, इस दवा को आप कितने टाइम दे सकते हैं, 24 घंटे में इसको कितनी बार देना है, इसको सही तरीके से कैसे दिया जाता है और इससे कितना लाभ होगा और कैसे लाभ होगा, वो सारी जानकारी अब आपको हम बता देते हैं। चलिए पहले बता देते हैं दोस्तों, यह किस कंपनी का आता है। दोस्तों, यह सिरप एबट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड इसे बनाती है। दोस्तों, हम बात करेंगे इसके कंटेंट की। इसमें टार्बोटालिन सल्फेट ब्रोमहेक्सामी हाइड्रोक्लोराइड जल्फेंसिन सिरप है। दोस्तों, यह दवा बहुत अच्छे से बच्चों या इस दवा को बड़े को भी दिया जा सकता है। सर्दी खांसी जुकाम, गले में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ़, ऐसी प्रकार की तकलीफ़ दिखे तो इस दवा का सेवन किया जा सकता है। दोस्तों, यह दवा किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से उपलब्ध होती है। किसी भी केमिस्ट की दुकान से इसको परचेज़ किया जा सकता है। इस दवा के सेवन से बहुत ही लाभ देखा गया है। इस दवा के एक ही ढक्कन से सर्दी खांसी पूरी तरह से ठीक होने लगती हैं। यह दवा बड़ों में या बच्चों में बच्चों के वेट के हिसाब से दिया जाता है। दोस्तों, हम आपको एक ज़रूरी बात बता देना चाहते हैं। इस दवा का प्रयोग करने से पहले अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, उसके सलाह के बाद ही इसका उपयोग करें। स्वयं से इसका प्रयोग ना करें। दोस्तों, इस दवा के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखे गए हैं, जैसे शरीर में दाने निकल जाना, छोटे छोटे छाले पड़ जाना। अगर इस तरह से किसी भी लक्षण आपको दिखाई दे तो आप इस दवा का सेवन बंद करें और अपने डॉक्टर से सलाह करें। दोस्तों, हम बता देना चाहेंगे इस सिरप की MRP क्या है। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में, जो कि है 93 रुपया 23 पैसा। आप मेरे हाथ में देख सकते हैं। वैसे तो दोस्तों, इस दवा का साइड इफ़ेक्ट बहुत कम ही देखा गया है। फिर भी अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, आप देख रहे हैं डियर आकाश जयकरण का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपको अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद है तो आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब
शेयर ज़रूर करें। और आपको अगर किसी दवाई की जानकारी चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, आप बेल आइकन की घंटी को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप तक और ज़रूरतमंदों लोगों तक पहुंच सके।